एक दिन की बात है। गुड्डू शाम को पार्क गया था। वहां खेलते खेलते उसकी नजर एक हरे तोते पर पड़ गई। तोता पेड़ की डाल पर बैठा था, शांत और बिल्कुल चुप। गुड्डू ने थोड़ा पास जाकर कहा, अरे तुम बोलते क्यों नहीं हो? तोते ने उसकी तरफ देखा और बोला, सब बोलते हैं पर कोई सुनता नहीं। गुड्डू को ये बात अच्छी लगी। अगले दिन वो फिर आया, बैठ गया और अपनी स्कूल की बातें बताने लगा। कभी हंसा, कभी बस चुप रहा। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। फिर एक दिन तोता बोला, गुड्डू आज तुम देर से आए? गुड्डू चौंक गया, फिर मुस्कुरा दिया। अब दोनों रोज मिलने लगे। एक बोलता था और दूसरा सच में सुनता था।